Hi guys, this is Jaydev here. Hope you all are doing good. It's great to be live. Khamma gani aap sabne, because I'm in the Rajasthan Royals jersey. Badha majama asho. It's a tough time, but yeah, I think we all have to do this. The lockdown is going on. It's going on really strong. मैं भी इधर घर पे ही हूँ, 30 दिन से बाहर नहीं निकला हूँ. आई होप एवरी वन ऑफ यू वुड बी डूइंग दैट. आई एम हियर टू चैट विथ यू गाइज दो. लेट्स टॉक फॉर अ बिट. आई थिंक कहीं ना कहीं बात करने से यू नो आईपीएल वाली फीलिंग भी वापस आ जाएगी. सेंड इन योर क्वेश्चंस गाइज इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस फॉर मी. सी व्हाट यू आर डूइंग. पहले हिंदी या इंग्लिश में आ रहा है. आई सी समवन राइटिंग इन सम अदर लैंग्वेज. आई कैन. व्हाट इज एवरीवन अप टू? क्या कर रहे हो आप लोग? सब घर पे ही हो लॉकडाउन में? व्हाट इज द लॉकडाउन लाइक फॉर यू गाइज? आर यू गाइज डूइंग समथिंग न्यू, सम हॉबीज? घर पे काम करने में मदद कर रहे हो मम्मी पापा की? Someone is asking, what am I doing? How am I passing my time? I am helping my mom in the house, because I think वो बहुत ज़रूरी है. I am loving this मिल बात के काम करना, to be honest. सब लोग अपना अपना काम कर रहे हैं and it's pretty good. मेरे लिए I think ये break थोड़ा ज़रूरी भी था, because I had a long season. तो I am enjoying the break. Workouts कर रहा हूँ. That is how I am passing my time. I am reading in some in the off time as well. What else? Ask some interesting questions. Playing FIFA? Start playing again? No, yeah, not playing FIFA these days. My mom hates when I play FIFA when I am on the PlayStation all the time. घर पे वो करना ठीक नहीं है, you know. Tours पे ठीक है. टूर्स पे कर लेते हैं, बट नॉट व्हेन आई एम एट होम. हाय गाइस, आई कैन सी अ लॉट ऑफ गाइस कमिंग इन एंड टेलिंग मी टू से हाय. हाय एवरीवन. व्हाट एल्स? सेंड इन सम इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस. व्हाट इज माय फेवरेट डिलीवरी? समवन इज आस्किंग. दैट्स एन इंटरेस्टिंग वन. आई थिंक To be honest, in swinger for any batsman, righty के लिए भी in swinger, lefty के लिए भी in swinger. क्योंकि जब bat और pad के बीच में से ball जाके stumps को लगता है, I think that's the best sight for a fast bowler. So in swinger for that matter. Also, we are going to have a couple of guests on our chat today, guys. So stay tuned for that. थोड़ी देर में I'll have one of the former royals joining in. If you guys can guess kaun ho sakta hai wo, he was a former royal, and then we will have one current royal as well. So stay tuned, they'll be here in a few minutes. Till then, someone's saying my college is neither cancelling exams, upar se keh rahe exam lenge lockdown khatam hote hi. As it's a tricky situation, I know. Keep holding strong. We all have to do this together. Agar hum log abhi nahi karenge, abhi desperate ho jayenge, though, then it will become harder and harder. The lockdown badhega, fir zyada failne ke chances ho jayenge. To hum log koi responsibility nahi. I think whoever is watching is obviously educated enough to take that responsibility. The feeling about winning the Ranji Trophy victory, I think that was special. That was probably one of the best moments of my career, if I can say that, because that's the biggest trophy that I have won. And Ranji Trophy is always a tough task, क्योंकि लंबा season होता है, काफ़ी matches होते हैं. तो to be fit throughout the season is also a task. And then obviously to win games like semi-finals and finals, pressure wale matches होते हैं, is an amazing feeling. So when I was holding that trophy, Ranji Trophy jeetne ke baad, I had an amazing feeling. That feeling will never be forgotten.
I hope I remember that feeling because I want to emulate that feeling. Hopefully, we'll lift the IPL trophy and we'll all have that feeling together. Who was my cricketing idol? Well, to be honest, I've admired every cricketer playing for India. I've admired the Indian cricket team a lot. I loved watching the matches and shouting for our team all the time. जब हम लोग मैच जीतते थे आई रिमेम्बर 2007 में हम लोग जब वर्ल्ड कप जीते थे द फर्स्ट T20 वर्ल्ड कप आई वॉज इन माई बालकनी आई वॉज शाउटिंग अ लॉट आई वॉज चीयरिंग फॉर टीम थ्रू आउट तो आई थिंक एवरी वन हु हैज़ प्लेड फॉर द नेशन हैज़ बीन एन आइडल इन सम वे हैज़ बीन इंस्पायरिंग इन सम वे टू मी What else, guys? Right, I think we can have the guest on our chat. Hopefully, he's here, he's listening. Hello, hello, guys, hello. Everyone who's saying hello is here. Hi, everyone. Who has just joined in, please stay safe. Be positive. It's very important to be positive in these times. All of us will have some times, some hard times, but then we'll all get through this. Tough times never last. I am hoping that something great is on the other side. I can see someone saying, call my name too, please. Can we please have your request, sir? Can we please have your request? Really, really, really big fan of you, sir. I just wish that you are on our chat soon. Where are you, buddy? Come online. What am I watching on TV series? I'm watching. I've started watching Money Heist. A lot of people recommended that, so I have been watching that. And I've been watching a few movies. I've been watching a few Gujarati movies, to be honest, with my mom and dad as well. KG, where are you, buddy? Can you please send the request? We want you live. We want you here with us. Is there Halla Bowl? Halla Bowl. I am missing that Halla Bowl, guys. I am missing to hear that Halla Bowl in the ground. Here he is. I am waiting for him. KG, Daddy, what's what's up, up, my buddy? friend? All good, all good. How are you, man? How All is good, all lockdown good. What's treating happening? you? Sorry? Sorry, man. I missed your request. मेरी गलती नहीं से ही 2 मिनट लेट हो गया. How is the नहीं lockdown treating you? नथिंग मच, जस्ट चिलिंग एट होम, वॉचिंग सम मूवीज, कुकिंग सम फूड, क्लीनिंग, Nice. कटिंग How's Archana? वेजिटेबल्स. शी इज How's गुड, शी इज Archana? डूइंग गुड. But let's talk in Hindi, guys. So for those of you who don't know, KG speaks really good Hindi. So we'll keep this in Hindi. No, but it's good to be talking to you, यार. Honestly, अभी लग रहा था कि इस बार आमने सामने खेलेंगे. I was waiting for that contest, but this is another challenge, isn't it? This is a यस challenge that we डेफिनेटली have to get through. डेफिनेटली डेफिनेटली एक ये वाला तो एक्चुअली बहुत टफ है. हम लोग एक्टिव क्रिकेटर्स होने के बाद भी, लेकिन घर में बैठने के लिए बहुत डिफिकल्ट होता है. True. मगर अब कैसे तो मैनेज लाइक कर रहा है, वर्कआउट्स वगैरह कर रहा है? हाँ, घर पे ही लाइक यू नो होम वर्कआउट्स, बॉडी वेट्स एंड स्टफ, तो लॉट वो ऑफ चल थिंग्स रहा आर गोइंग ऑन. या है, वो सब चल रहा है. तो शादी कैसी, शादी के बाद कैसा चल रहा है ये बता. दिस इज वन थिंग दैट आई नथिंग मच वांट हैज टू चेंज. नो.
Just the But why cooking were part you is. delaying it? Like I want to inform guys that KG told me 2 saal pehle that he is getting married, but he just got married recently. Why were you delaying it? It was because you were afraid of things to be changing after shadi, or was it because of other reasons? No, nothing as such. टाइम नहीं मिल रहा था, बस एक एक हफ्ते का टाइम ब्रेक मिला विंडो नहीं में. मिल रहा था ब्रो, इट्स लाइक लिसनिंग, दैट इज नॉट व्हाट यू वांट टू से हर. लेकिन सब अच्छे काम के लिए टाइम आना चाहिए, तो टाइम आ गया था. मतलब And सिक्स also one more दिसंबर thing that I would like guys to know about KJ is that he is a great dancer. We have had a lot of moments where KG was dancing mad, dancing crazy, and I still remember a lot of them. Hope you remember as well. कि शादी के बाद भूल गया सब. नहीं नहीं सब याद है. I वाइफ को भी hope you सब are पता है still सब. dancing well though. अभी लेकिन डांसिंग ऑन वाइफ्स ट्यून्स, दैट्स इट. तू Is क्या हंस that रहा है भाई, इतना क्या हस रहा है, तू भी one वही, यू आर ऑल्सो ऑन द सेम key? बोट. I am still to come on the board though. मोटिवेट करना चाहिए भाई, कांग्रेचुलेशंस ऑन योर एटलीस्ट एटलीस्ट एंगेजमेंट मैं ही बड़े. बोलेगा तो. थैंक यू थैंक यू. यू शुडंट बी टेलिंग मी दो दिस थिंग्स, यू हैव टू मोटिवेट मी. नो आई एम ऑन द सेम बोर्ड बट यू हैव टू मोटिवेट मी. I'm just motivating in a very right way. I'm getting you या mentally ready. तो सीख बट हाउ लिया ना वाज योर सब रणजी कुछ, सीजन? तो सीख लिया ना सब कुछ. I am लर्निंग, थोड़ा बहुत सीख रहा हूँ. हाँ वेजिटेबल्स गुड, कट कर रहा हूँ, हाँ गुड. अभी डिजाइन से कट कर क्लीनिंग रहे कर रहा हैं हूँ, मॉपिंग कर रहा हूँ. कि वेरी गुड वेरी बट गुड. एवरीवन इज डूइंग दैट, एवरीवन हैज टू डू दैट. अभी तो या वी हैव टू ऑल डू दैट, वी हैव टू शेयर द वर्क, डेफिनेटली राइट? डेफिनेटली. ऑर्गेनाइजिंग अपना ओन कमरा, यस. ऑर्गेनाइज करना सब कुछ. एंड हाउ हैज द रणजी सीजन बीन फॉर यू बडी? हाउ वाज गुड द रणजी डिसेंट. सीजन? आई आई कुडंट प्ले ऑल द गेम्स ड्यू टू एन इंजरी. तो थोड़ा फ्रैक्चर था पांव में, लाइक ऑन माय राइट लेग. आई गॉट आई नो आई स्ट्रक नो. पहले इन मैच इट. में यू गॉट 13-14 विकेट लिए थे ना, एंड देन यू गॉट इंजर्ड. या नो आई वाज इंजर्ड इन द T20 उसके ओनली. बाद वाले में? अच्छा, नहीं तब से इंजरी थी. हाँ, तो आई हैड नॉट चेक्ड, लाइक होप नो, आई हैड इट्स नॉट फाइन टेकन, नाउ दो. आई हैड नॉट टेकन अ सीटी स्कैन और एनीथिंग. आई वाज जस्ट कंटिन्यू प्लेइंग प्लेइंग एंड देन आफ्टर दैट गेम आई स्टिल हैड अ लिटिल बिट ऑफ पेन, नॉट लाइक एक्सट्रीम पेन, डू बट यू आई थिंक वांटेड दिस टू. इज लाइक अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज इन दैट वे? रेस्ट मिल गया थोड़ा आईपीएल के पहले, हाँ आईपीएल के ब्लेसिंग, पहले थोड़ा रेस्ट मिल गया, तो यू थिंक दिस इज लाइक अ गुड रेस्ट या फॉर यू? इट्स अ गुड थिंग. इट्स लाइक यू नो, यू गेट द बॉडी भी रिकवर हो रहा है. अच्छा, तो गुड थिंग ओनली. या गुड मैन, बट इट हैज बीन अ प्लेजर टू बी शेयरिंग अ लॉट ऑफ गुड थिंग्स विद यू. आई होप दैट वी गो थ्रू दिस सूनर रादर देन लेटर. बट अभी के यस लिए आई होप द सिचुएशन इज अंडर कंट्रोल देयर, यू गाइज आर कीपिंग सेफ एज वेल. या And ऑल ऑल गुड. लाइक यू नो, सब घर में ही है, तो पापा फार्म में है, तो वो उधर ही ओके सेफ है. सो ही इज गुड, लाइक ओके ही इज इन अ फार्म, सो ही डजंट हैव टू वरी अबाउट थिंग्स, सो ही इज गुड. बट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू हैव सम गुड कॉन्टेस्ट आउट देयर ऑन द फील्ड नाउ नाउ या दैट वी हैव दैट इज लेटर. यू हैव नाउ यू चेंज्ड. टेल मी यस. आफ्टर योर एंगेजमेंट, ऐसे कौन करता है यार, लॉकडाउन करा दिया, ऐसे कौन करता दिस वॉज नीडेड यार, अभी थोड़ा टाइम चाहिए ना, है. समझ जाए यार, थोड़ा टाइम तो चाहिए. हाँ थोड़ा टाइम चाहिए, साथ में तो रह लो. या बट एट द मोमेंट दिस इज ऑल वी कैन डू. मस्त वीडियो कॉल्स कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, एंड आई एम ऑन द सेम बोट नाउ, सो आई कीप टेकिंग टिप्स फ्रॉम यू. वेरी गुड वेरी गुड, यू आर ऑलवेज वेलकम. कूल ब्रो, इट वॉज लवली टू टॉक टू यू दो. चल ऐसे मेरे भाई, तू अगर भी मिलके नहीं टेक किया तो केयर. ऐसे कर लिया. चलो, या हैव बट आई फन सी एंड यू ऑन हैव द योर अदर साइड दूध, मैन. हैव योर दूध. I will, I will, चल I will. बड़ी, टेक केयर, Thanks, बाय buddy. Thanks. Bye. बाय बाय. Was KG like we knew him? He did win a lot, a couple of very close games for us. I still remember him hitting that six against Mumbai Indians and winning that game for us. I hope all the Rajasthan Royals fan remember that. I think it was a special, special match for us. The year before last time talking about. What else is happening, guys? Tell me some interesting things that you have been doing, or what you want to know, like some dressing room secrets maybe, if you want to know. I think that is one thing that I can
I can let you guys know if it is, to be done. We also have one more current royal joining us, if you guys want to guess that as well. he's from Rajasthan. He's known by the name of a very famous cricketer, if you guys can guess his name. Whoever can guess this will get a special hamper. तो नहीं बोल सकता अभी, भेजने के लिए भी कुछ नहीं है, बट लेट्स सी इफ यू कैन गेस इट. व्हाट इज बेटर, संजूज हिंदी और पंजाबी? बट फॉर यू गाइज, आई थिंक संजू स्पीक्स बेटर हिंदी देन मेनी ऑफ अस. तो इज फ्रॉम केरला, और उधर से वो लोग का हिंदी इतना अच्छा नहीं होता है, बट संजू हैज अ ब्रिलियंट हिंदी वोकैबुलरी. ही लव स्पीकिंग हिंदी, ही लव स्पीकिंग पंजाबी एज वेल. संजू इज अ फेवरेट रॉयल. कम ऑन, एवरी वन ऑफ अस बिलीव दैट संजू इज वन ऑफ आर फेवरेट रॉयल्स. समवन इज गेसिंग द नेम राइट एज वेल. चलन दीपांशु इज गेसिंग द राइट नेम. राहुल लाटियाल, यस, ही इज अ फेमस गाय, इज फ्रॉम राजस्थान. सो आई एम श्योर काफी लोग जो देख रहे होंगे वो उनको जानते होंगे. एंड आई एम श्योर दैट यू नो ही हैज अ वेरी ब्राइट फ्यूचर एज वेल. ही हैज बीन अ रॉयल. लेट मी नो इफ यू आर हियर बडी, वी आर वेटिंग फॉर यू एज वेल. We want to watch Rajasthan Royals match. I want to watch it too, man. I am dying to be on the field. But yeah, we can't complain. We have to be in this together. Let's all be in this together. Gujarat aavi jao bhai. Bhai Gujarat mat chu. Hu to Gujarat mat chu. Aa loko nu handle ahiya lai lidhu chhe ane ahiya thi vaat karu chu. Hu Gujarat mat chu, ghare chu, Porbandar j chu atyare. All right, let's have our next guest while you guys send in your questions. He is none other than Mahi. हाय भाई, Hey कैसे buddy, कैसा है भाई? हो? All good? बढ़िया बढ़िया, एकदम मस्त. Good to have you here, Mahi. मेरे को लग रहा था इस साल भी उधर ही होंगे और कहीं ना कहीं लेके जाएगा तू खाना खिलाने के लिए जयपुर में. बट हाँ चौकी चौकी डानी वेट कर रही थी अपना सबका. यार, बट देन सिचुएशन अंडर कंट्रोल. अभी घर पे सब ठीक है? घर पे सब ठीक है. इधर मैं जहाँ का हूँ नागौर का, ये एरिया अभी तक तो ठीक है, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा केसेस बढ़ रहे हैं, तो अभी ऊपर नीचे चल सो रहा है वी हैव टू मामला. बी और केयरफुल. बाकी यस, या वी हैव टू बी केयरफुल. सो गाइस, दिस इज महिपाल लोमरोड. जैसा आप लोग को पता ही होगा, आई थिंक अ लॉट ऑफ गाइस would know that he captained Rajasthan this season in the Ranji Trophy. काफी अच्छा प्रदर्शन भी किया. सो वेल डन ऑन दैट माई, वेल डन फॉर थैंक्स लीडिंग द साइड. आई थिंक द रणजी सीजन वाज प्रीटी गुड फॉर यू गाइस. कैसा रहा रणजी सीजन इस बार? लास्ट सीजन वाज प्रीटी गुड, दिस सीजन वी आर लाइक ऑन ऑफ अ बिट. ऑन ऑफ द और मिस कर रहा है क्रिकेट, मिस कर रहा है? हाँ चल रहा है बस. और तो बस आपका क्या चल रहा है, आप बताओ, गुजरात में सब कैसे? ठीक है. ठीक है, अभी तो फिलहाल ठीक है. आई एम ऑल्सो हियर, घर पे हूँ मम्मी पापा के साथ. इधर केसेस नहीं है तो थोड़ा रिलैक्स है, बट ऑब्वियसली वी ऑल हैव टू टेक केयर. कभी राइट मतलब ऐसे नहीं चल सकता ना कि इधर केस नहीं है तो इधर कैसे भी रह सकते हैं. बट या इट्स ऑल अंडर कंट्रोल. क्या चल रहा है लॉकडाउन में, क्या कर रहा है टाइम पास के लिए? टाइम पास के लिए भैया मैं सुडोकू खेल रहा हूँ. नाइस. और हाँ वर्कआउट कर रहा बने हूँ. बड़े बड़े वाले सॉरी, मसल्स बने हुए जैसे बना के हाँ वो मसल्स वाला लाते हैं? थोड़े वेट्स नहीं है मेरे घर पे एक्चुअली, तो मसल्स थोड़े घट रहे हैं अभी, लेकिन वर्कआउट चल रहा है जितना हो सकता है. मैं कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ. बाकी अपने को जो शेड्यूल मिल रहा है मैं फॉलो करने की कोशिश कर रहा हूँ जितना हो रहा है. नाइस. और उसके अलावा मैं किताबें पढ़ने का शौक है मुझे, तो मैं कुछ नई बुक्स जो मैंने पढ़ी नहीं थी, नई तो नहीं है लेकिन वो पढ़ने चल रहा है, वो पढ़ाई भी चल रही है धीरे धीरे, That's तो good. अभी ठीक है, टाइम पास चल रहा है वैसे. And how was the training camp? उसके बारे में कुछ बता. अभी हमारा training camp हुआ था गुवाहाटी में, right? राइट राइट If राइट, I'm not हाँ wrong. नागपुर में हुआ था, I wasn't there. ब्रिलियंट हमारा रणजी कैंप. ट्रॉफी चल रहा था तो I हाँ wasn't there. But tell me something about it. कैसा रहा कैंप? How are the things?
एज यूजुअल बहुत शानदार कैंप रॉयल्स का, एकदम हैपनिंग जगह होती है जब हम कैंप में जाते हैं, कहीं भी सब जाते हैं लोग तो, साथ में आ जाते हैं और तो सब लोग ऑब्वियसली इट्स एकदम समथिंग. एक, अपने आप को जैसे पता है, सब लोगों को पता है कि रॉयल फैमिली जैसी कोई फैमिली नहीं है। और जो अपने लाइक वहाँ पे जो एटमोसफियर क्रिएट होता है, और इस बार तो जो नए लड़के हैं, खूब सारे नए लड़के हैं जो अपने आए हैं, जैसे जयसवाल है, अनुज, इवन कार्तिक त्यागी, आकाश, आकाश, या मैं देखा और था मेरे, पोस्ट आप लोग की, हाँ, कुछ तो कुछ वो म्यूजिक लोग भी बजा बहुत रहा ही, था आई थिंक, मैंने देखा था कुछ ओ म्यूजिक भैया, सेशन किया उसके बारे में तो पूछो ही मत, था. वो दिन तो टीम सब बॉन्डिंग सेशन इंस्ट्रूमेंट्स था बजा रहा था. अपना। कौन सबसे अच्छा, कौन बजा रहा था और सबसे बुरा कौन बजा रहा था, बताओ मेरे को. आकाश, आकाश भैया, आकाश, आप वीडियो में भी देख सकते हो, वही है हर अच्छा बजा रहा था जगह वो, अच्छा अच्छा बजा रहा मींस था, बुरा बजा वो रहा सब था. वो या बट और ऑब्वियसली बीइंग अ यंगस्टर उसको उसको अलाउड है. बहुत बहुत एंजॉय किया सब लोगों ने, और बहुत लाइक बहुत ज्यादा, मतलब जो टैलेंट आ रहा है, और राजस्थान रॉयल्स जिस हिसाब से यंगस्टर को प्रमोट कर रही है, लाइक, और जो यंगस्टर्स आ रहे हैं ऊपर निकल के, मतलब उनकी फिटनेस लेवल, आई उनकी थिंक स्किल वो एक चीज लेवल, हम सब रही है हमारी टीम के बारे में, यू नो, जो भी यंगस्टर आता है ही थिंक्स दैट ही इज अ पार्ट ऑफ द टीम, एंड दैट इज वन गुड थिंग अबाउट अबाउट द रॉयल्स. आई थिंक एवरीवन लव्स दैट अबाउट द रॉयल्स. जब मैं भी आया था तो मैं भी लाइक 16-17 का था, आई थिंक 16-17 साल का था तब आया था, तो पहले तो थोड़ी मतलब एक टेंशन, कैसे टेंशन नहीं, नर्वसनेस कह सकते हैं, लेकिन बस धीरे वही, धीरे फिर दूर हो गई. धीरे धीरे फिर पता चला, मैंने कहा यार ये तो अपने घर वालों जैसे ही सब हम तो फिर लोग वो देखा दूर था हो गया। लॉकडाउन में, आप कुछ आपके पापा के बाल भी काट रहे थे, तो ये वैसे आपकी हॉबी है या फिर लॉकडाउन ठीक से नहीं पाया एक्चुअली दुकानें हो? सारी बंद है सब कुछ, तो पापा को हेयर कट चाहिए था, उनके बाल बहुत ज्यादा, और उनको ज्यादा बाल पसंद नहीं है, तो मैंने बट पूछा क्या फिर चाहिए, बाद तो में कहा पापा खुश थे बिल्कुल कि नहीं, क्योंकि वीडियो पे तो ऑब्वियसली वो बताएंगे कि हाँ ठीक है ठीक है. बाद में वैसे खुश थे नहीं, आप पापा कि को जो कट चाहिए था उनको उनसे एक्स्ट्रा ही मिला है कुछ, तो मुझे मतलब अगर कोई और होता तो शायद मुझे टिप भी देके जाता, लेकिन ये तो बट घर वाले थे तो आई तेरे बात को याद है लास्ट ईयर हमारी टीम में भी एक इंसिडेंट हुआ था, जब आई थिंक इश्क के बाल काटे थे इश के बाल काटे थे स्टोक्सी ने स्टोक्सी ने. हाँ, तो मैं जब देख रहा था तू बाल काट रहा था, तो मेरे को वही इंसिडेंट याद आया था, जब आई थिंक इश कुछ शर्त हार गया था स्टोक्सी से, इसलिए उसने बाल काटे थे. वो आई थिंक वो आईपीएल का गेम देख रहे थे अपन, मुंबई वर्सेस कोई गेम था, और वो पोलार्ड कौन वाला गेम जिसमें जीतेगा? पोलार्ड ने राइट राइट, एकदम मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बैटिंग करके मैच जिताया था, यस यस उस यस वजह यस, से आई यशपाल जी के रिमेम्बर. बाल कट गए। या आई रिमेम्बर. बट फॉर दोज हु आर वॉचिंग गाइज, आई हैव अ वेरी स्पेशल मेमोरी. मेरे को याद है माई, हम लोग जब पहली बार मिले थे, तेरे को याद है कि नहीं मेरे को पता नहीं. हम लोग भैया खेल मिले नहीं थे, आमने सामने खेल रहे थे, एंड सौराष्ट्र वर्सेस रहे थे राजस्थान का मैच था. हम लोग उसके पहले मिले नहीं थे, सीधा ग्राउंड पे ही मिले, एंड आई वाज ऑब्वियसली ट्राइंग टू गेट यू आउट, टू बैटिंग कर रहा था, थोड़ा स्लेजिंग चल रहा था, यू नो, तेरे को आंख में आंख मिला के देख रहा था. एंड माई रिस्पॉन्डेड बैक सेइंग चलो जाओ बॉल डालो बॉल डालो. आई स्टिल रिमेम्बर दैट. रोबिन भैया भी जब सौराष्ट्र से खेल रहे थे वो भी स्लिप से आए तो मैं अभी रोबिन भैया के पास गया तो मेरे को, मैं यही सोच रहा था, मैंने कहा इनको वो चीज याद ना हो तो अच्छा है नहीं, बट दैट वाज गुड ब्रो. आई डोंट थिंक दैट, मैंने अशोक को भी बोला था, आई थिंक अशोक तब खेल रहा था, अशोक ने तेरे को जाके कुछ बोला, बिकॉज मी एंड अशोक आर गुड फ्रेंड्स, अशोक मेनारिया हु इज आल्सो अ फॉर्मर रॉयल्स प्लेयर. तो अशोक ने मेरे को बोला कि नहीं वो बच्चा है, ठीक है ऐसे बोला तो भी ठीक है. बट आई वॉज जनरली वेरी वेरी हैप्पी, बिकॉज देर शुड नॉट बी, ग्राउंड पे खेलते हैं तब देर शुड नॉट बी एनी सीनियर जूनियर, तो मैं काफी खुश हुआ था. मैंने उसको भी यही बोला था कि मैं स्लेजिंग कर रहा था, मैं तेरे को आउट करने की कोशिश कर रहा था, तू आउट नहीं होने की कोशिश कर रहा था, दैट्स हाउ इट शुड बी ऑन द फील्ड. सो आई वॉज वेरी हैप्पी विद दैट एटीट्यूड. आई थिंक दैट्स वॉट कीप्स अस स्ट्रांग, राइट? आप ऑलवेज अभी तक हैव नागपुर दैट नहीं आए ना फाइटिंग अभी स्पिरिट. नहीं, मैं नागपुर वाली एकेडमी में नहीं आया तक? हूँ. वो उस ग्राउंड पे आना चाहिए आपको, जो रॉयल एकेडमी स्टार्ट की है अपन लोगों ने, तो वो बेस जो है वो बहुत अच्छा है, और वहाँ की जो फैसिलिटीज है वो अमेजिंग है। मैं 2-3 बार जा चुका हूँ, जब होपफुली वी'ल रॉयल्स हैव अ की कैंप ट्रायल्स, देयर सून दो. हाँ ट्रायल्स थी तब गया था, उसके बाद अभी जब कैंप लगे थे अपने तो गया था, बहुत अच्छे यस विकेट्स, बहुत अच्छी फैसिलिटीज, और अपना एक वहाँ पे छोटा सा म्यूजियम प्लस कम ड्रेसिंग रूम बनाया है, वो भी मतलब एक स्पेशल जगह है, वहाँ बहुत सारी अच्छा स्पेशल मेमोरीज हैं रॉयल्स की, तो वो भी लाइक
तो आई वाज रियली इंप्रेस्ड विद द फैसिलिटीज ओवर देयर. आपको मिस किया लेकिन वहां पे हमने बाहर निकल जाएंगे और अभी के लिए विल स्टिक टू आवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज और बाद में वी कैन ऑल गेट टुगेदर अगेन. आई एम वेटिंग फॉर दैट मोमेंट वेयर वी कैन ऑल गेट टुगेदर. बट इट वॉज गुड टू हैव यू माइक. थैंक यू फॉर बीइंग हियर. कीप दैट फाइटिंग स्पिरिट गोइंग बिकॉज वी ऑल नीड दैट. बिल्कुल बिल्कुल. सी यू सून. बाय बाय गाइस. बाय बाय. That was Mahipal. All right, guys, a few more questions before we end this live. If any one of you have something to ask. Does anyone have any questions? I don't see any questions here, though everyone is saying hi and sending the emojis. I'm getting a lot of requests as well. Hi, guys. Hi. A lot of people are saying stay home, stay safe. ड्यूरिंग द बोलिंग मेरा फोकस क्या रहता है भाई? फोकस टू बी ऑनेस्ट आईपीएल में तो यही रहता है कि हो सके उतना कम रन्स देना और नेक्स्ट बॉल पे फोकस करना. अगर रन्स पड़ गए तो भी आई थिंक दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्वारंटीन में मैं क्या कर रहा हूँ? आई थिंक गाइज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्वारंटीन में अगर आप लोग कुछ नहीं भी कर रहे हैं तो इट्स फाइन. यू नो आई हैव सीन अ लॉट ऑफ गाइज आस्किंग सीइंग वीडियोस और फिर अंदर से मेरे को भी थोड़ा हो रहा था ऐसा कि कुछ ना कुछ करना चाहिए. बट इट्स नॉट अबाउट कि बाकी लोग ये सब कर रहे हैं तो हम लोग भी कुछ ना कुछ करें. यू नो स्टे सेफ. द बेस्ट थिंग टू डू इज टू स्टे हैप्पी, स्टे पॉजिटिव इन दीज टाइम्स. एक दूसरे को जितना हो सके उतना मोटिवेट करके वी हैव टू स्टिक टू द रूल्स. जितने भी रूल्स अभी गवर्नमेंट हम लोग को दे रही है. ऑल्सो आई रिसेंटली गॉट एंगेज्ड टू लेट यू गाइज नो एंड इट हैज बीन गोइंग प्रीटी वेल फॉर मी. आई थिंक आई एम एंजॉयिंग दिस टाइम एट द मोमेंट इवन दो इट्स अ लॉकआउट सिचुएशन बट एंड वी आर नॉट विथ ईच अदर बट आई एम रियली एंजॉयिंग दीज टाइम्स. वी आर गेटिंग टू नो ईच अदर अ लॉट. आई गॉट एंगेज्ड राइट आफ्टर द रणजी ट्रॉफी फाइनल्स. So it was a special week for me and I was hoping ki main wahi form wahi sab continue kar saku IPL mein, but hopefully that will happen sooner as well. Mahi is asking what are my thoughts on Dishant Yagnik. Dishant Yagnik, our fielding coach, is a champion. No one can beat him on the field. Obviously someone can, but off the field koi chance hi nahi hai. उसको बोलने में कोई हरा नहीं पाएगा. He's a great guy. I won't say much on the live though. Red ball or white ball, what would you prefer? भाई अभी तो खाली हाथ में बॉल मिल जाए बस, that's enough for me. I just want to be out there on the field and playing. But honestly मेरे को दोनों चैलेंजेस अच्छे लगते हैं. रेड बॉल क्रिकेट इज ऑब्वियसली डिफरेंट देन व्हाइट बॉल. But I love playing test and longer format of the game as much as I love playing the T20 and one day format as well. It's about loving the challenge, loving the different challenges. Right, guys. Just one or two last questions. Any good memories with Stokesy at RR? I have had a very good memory with Stokes. I have had a lot of good memories, to be honest. Now, I remember when I bought mangoes for him, he was the happiest. He made a meme of me. He trolled me on the group as the mango man of the team because I bought mangoes. I loved mangoes and I still carry mangoes when it's the mango season. And har bar IPL ke waqt mango season hota hai, to main apne saath rakhta hu jab bhi hota hai tab. And these guys love mangoes as well. But he's a great guy. He's a champion. Right, guys? It was... Gujarati dialogue. Gujarati ma dialogue ya ratyare to
ડાયલોગ તો યાદ નથી આવતો, પણ અત્યારે અહીંયા ઘરે જ છું, બહુ આખો દિવસ મમ્મી પપ્પા સાથે રહું છું એટલે ગુજરાતી જ બોલતો હોઉં છું. આ તો અત્યારે વિડીયો ચાલે છે એટલે આઈ એમ સ્પીકિંગ થોડું હિન્દી અને ઇંગ્લિશ, અધરવાઇઝ ઇટ્સ ઓલ ગુજરાતી એટ હોમ. ગાઈઝ ઇટ્સ બીન ગ્રેટ ગ્રેટ ટુ બી હિયર. આઈ કેન સી અ ફ્યુ ક્વેશ્ચન્સ કમિંગ ઇન, બટ આઈ ફીલ ઇટ્સ ટાઈમ ટુ ગો નાવ. આઈ હોપ એવરી વન ઓફ યુ સ્ટેઝ સેફ. લેટ્સ ઓલ સ્ટીક ટુગેધર. જો લોકો દેખ રહે અભી, લેટ્સ ઓલ બી ઇન ધીસ ટુગેધર. આપ જ્યાં કંઈ ભી હો, ટ્રાય એન્ડ સ્પ્રેડ અવેરનેસ, લોકો કો બતાતે રહીએ કે જીતના હો સકે ઉતના. અગર યે ટાઈમ મેં હમ લોગ ડેસ્પરેટ નહીં હોંગે ઓર ઘર કે અંદર રહેંગે તો જલ્દી સે બહાર નિકલને કો ભી મિલેગા. અગર નહીં કરેંગે દેન દિસ માઇટ ગેટ ઓન એન્ડ ઓન એન્ડ નન ઓફ અસ વોન્ટ ટુ ડુ દેટ. સો લેટ્સ હોપ દેટ ઓલ ઓફ અસ ગેટ ટુગેધર સૂન. લેટ્સ હોપ દેટ સમથિંગ હેપન સૂન એન્ડ દેટ યુ નો આઈ એમ વેરિંગ દિસ પિંક જર્સી અગેન એન્ડ દેન બીંગ આઉટ દેર ઓન ધ ગ્રાઉન્ડ એન્ડ વિનિંગ ગેમ્સ ફોર આર ટીમ. આઈ હોપ ઓલ ઓફ યુ ગાઈઝ સ્ટે સેફ, સ્ટે એટ હોમ, સ્ટે સ્ટ્રોંગ, સ્ટે હેલ્ધી એન્ડ સ્ટે હેપી ગાઈઝ. See you. Cheers. Cheers. Bye.